बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग। आज हम आपको बताएंगे अदरक दालचीनी का कहवा, जो इस मौसम के हिसाब से बड़ा ज़बरदस्त कहवा है। नज़ला, खांसी, बुखार, गले में खराश, इसके लिए बड़ा ज़बरदस्त होता है, मुफीद होता है ये। तो आइए हम सामान दिखाते हैं, इसके लिए तैयार करते हैं। देखिए जी, कहवे के लिए हमने ये 3-4 दाने लोगों के लिए, 1 चमचे चीनी का लिया है, इसमें चुटकी सी है थोड़ी सी पत्ती ली है ताकि इसका कलर आ जाए, 1 दाना इलायची के लिए, छोटी इलायची का 2 टुकड़े दालचीनी के लिए। ये अदरक हमने थोड़ी कुचल ली है ना इसको, और 1 कप पानी है। ये 1 कप पानी का हम आपको कहवा बना के दिखाएंगे, ज़बरदस्त किस्म का दिखाते हैं जी। अभी शुरू करते हैं। देखिए जी, हमने ये पतीली रख दी है, 1 कप पानी डालते हैं इसको। ये कप पानी डाला है इसके अंदर। इसको तकरीबन हम सामान डालते हैं इसके अंदर। ये इसको स्लो आंच पे तकरीबन 2 मिनट बनाएंगे ताकि इसका हल्का उबाल आ जाए। इसको कवर करेंगे। कवर करने का इसलिए करेंगे कवर, ताकि इसकी जो स्मेल, इसकी खुशबू बाहर नहीं निकले। तो अभी आपको दिखाते हैं कवर करके। देखें जी, हमने इसको कवर कर दिया। इसको तकरीबन हम कवर करके 2 मिनट बनाएंगे। 2 मिनट बनाने के बाद इसको आपको दिखाते हैं कि कहवा किस तरह से तैयार हुआ है। देखिए जी, कहवे के अंदर जो उबाल आ चुका है, इसको हम इस तरह से पकड़ के हल्का हल्का सा इसको हिलाते रहेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है इसके अंदर मज़ीद आ जाए। और इसको 2-4 मिनट इसको दम पे छोड़ेंगे तो इसका अच्छी तरह कलर आ जाएगा। इसका जो मसाले डाले हैं, इसका फ्लेवर इसके अंदर अच्छी तरह आ जाएगा। तो इसको हल्के हल्के हाथ से इस तरह से हिलाते जाएँ आप आराम से। देखिए जी, हमारा जो कहवा है ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। ज़बरदस्त किस्म का उबाल आ चुका है, इसके अंदर खुशबू आ रही है, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अच्छी खुशबू आ रही है। बहुत अच्छा फ्लेवर इसके अंदर आ रहा है, कलर। तो इसको अब आपको कप के अंदर निकाल के दिखाते हैं। देखिए जी, हमारा कहवा तैयार हो चुका है। ये बड़ा ज़बरदस्त कलर आया है इसके अंदर, बड़ी ज़बरदस्त खुशबू आ रही है इसके अंदर। सर्दियों के लिए बड़ा ही ज़बरदस्त ये कहवा है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, नज़ला, इसके लिए बड़ा ज़बरदस्त है। डॉक्टर की दवाई को भूल जाएँ और अब ये कहवा बना के पिएँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।